माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हो भाई। मेरा रात का बज रहा है 11:30 और मैं रूम से निकला हूँ अभी। उसके बाद दिखाता हूँ नीचे का मौसम भी ख़राब है और मौसम ख़राब तो ना देखता हूँ अब आगे। भाई आप तो सब लोग क्या है देखते हैं, उसके बाद आपको पता चलता है। देखो भाई इधर बाहर निकल गया रूम में से, रूम काफ़ी दूर है इसलिए निकल गया बाहर। तक इधर रहता हूँ मैं, रहने का स्थान बट सभी अच्छा ही है भाई, जब रहने का तरीका भी अलग है। क्या ठंडा पानी पीते हैं, सबसे ठंडा पानी निकलता है उससे। आगे रात का टाइम भाई, रात का काफ़ी टाइम है।